الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه آمنت بالله ورسوله هو الأول هو الآخر هو الظاهر هو الباطن وهو بكل شيء عليم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما Muslim Society Mosque President Janab Hazi Sahab Hazrat Azizi Imam Sahab Pyare Bhaiyo Pyari Behn Thank Almighty Allah Thank His special last universal beloved Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. Today you are able to celebrate the birthday. Happiest birthday, rejoicing birthday, memorable birthday of our Holy Prophet Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. In this mosque, behalf of Muslim community. Mauritius Muslim community and from all of us friends brothers sisters ladies and gentlemen this is not so easy question This is not so easy task. ये एक मामूली काम नहीं है जो आप कर रहे हैं. This is not very simple celebration and meeting. According to our belief, our faith, this is. Very, very special function in our life. Even you have a lot of function, lot of celebration in your community, in your society. Sometime you remember your family. Sometime you remember your friend. Sometime you remember your leader. But today
very very special function. और आप जानते हैं ये सब वाई यू आर डू डूइंग दिस एंड दैट इमाम साहब एंड आवर फ्रेंड्स एंड ब्रदर्स दे आर वेरी वेरी बिजी फ्रॉम फ्राइडे एंड सैटरडे एंड टुडे संडे वाई दे आर बिजी मेरे दोस्तों दिस इज नॉट ओनली लंचिंग पार्टी दिस इज नॉट ओनली ईटिंग सेलिब्रेशन मेन पॉइंट ये है कि मेरे दोस्तों आपका ये सेलिब्रेशन ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम वेरी हैप्पीएस्ट और हैप्पी बर्थडे आवर होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इसके बैकग्राउंड में द सोल ऑफ योर फादर एंड ग्रैंडफादर द सोल ऑफ योर head of the family they are calling you they are inviting you ab main aapko urdu mein bataun ke asal mein ye jo celebration hai this is not your celebration you are living in paris I am living in manchester ye celebration aapka nahi hai this is A special blessing, an intention of your father, grandfather. They came from India to Mauritius. Even they are not so educated. We are claiming today we have a lot of education. We have a lot of understanding. In English, French, and so, लेकिन मेरे दोस्तों Islam does not need only your understanding. Only your understanding, your education does not need. Islam needs only your faith, your sincerity, your action, your dignity. मेरे दोस्तों अर्ज ये कर रहा हूं कि आपके नेक बाप दादा अच्छे बाप दादा उनकी बरकत है कि यहां पेरिस में उर्दू में ये नात पढ़ी जा रही है आप देख रहे हैं यहां उर्दू में ये दे आर ऑल मॉरिशियन दे बॉर्न इन मॉरिशस दे एजुकेटेड इन मॉरिशस दे आर ऑल मॉरिशियन लेकिन मेरे दोस्तों दिस इज सोसाइटी ब्लेसिंग खुदा का शुक्र है कि यहाँ उर्दू में ये नात पढ़ रहे हैं ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ये सेलिब्रेशन मैं 1968 से मॉरिशस में अल्हम्दुलिल्लाह आई स्टार्टेड इन 1960 फ्रॉम 1968 और आपको मालूम होगा कि 67 में San Dimas about 70,000 Mauritian by the grace of Almighty Allah I call one platform all Mauritian together in one platform in San Dimas Port Louis in 1967 that time already is past
और टुडे आई एम इन फ्रंट ऑफ यू, तो मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि आज ये जो फंक्शन है इसमें अल्लाह के फजल व करम से आपके फादर, ग्रैंड फादर, ग्रैंड ग्रैंड फादर, अल्हम्दुलिल्लाह दे हैड दिस फेथ, उनका अकीदा यही था। और आई वुड लाइक टू टेल यू कि व्हाट इज योर कैपिटल, व्हाट काइंड यू हैव योर कैपिटल इन दिस वर्ल्ड एंड हियर आफ्टर। यू आर मुस्लिम, अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक अलमाइटी अल्लाह, वी आर मुस्लिम, वी आर वेरी वेल सेटल इन दिस कंट्री, थैंक अलमाइटी अल्लाह। लेकिन माय फ्रेंड, यू नो दिस पॉइंट वेरी वेल, एज अ मुस्लिम वी हैव only one personality, we have only one beloved personality in our life, even social life, even family life, even in our activities. He is only our last and final holy prophet, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Without our holy prophet sallallahu alaihi wasallam, we are nothing. We have nothing. प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगैर हमारे पास कुछ नहीं। जो कुछ है be civilized, but by the grace of Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, he taught a lot of thing all of us, he showed, he led to Almighty Allah, he showed the right path of Almighty Allah, he taught that he is Almighty Allah. अल्लाह को हमने जाना, अल्लाह को हमने पहचाना, और ये सब कुछ सदका है हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे दोस्तों, आई ड्रॉ योर इंटेंशन ओनली वन पॉइंट। मैं मैनचेस्टर में रहता हूं, आपको मालूम है, आई लिव इन मैनचेस्टर, और मैनचेस्टर में भी और यहां भी जूस कम्युनिटी यहां भी है और मैनचेस्टर में भी है, आप जानते हैं। मॉर्निंग टाइम में जूस चिल्ड्रन को मैं देखता हूं कि एक हाथ में एक तख्ती, एक बोर्ड, वुडन बोर्ड, एक तख्ती और जबूर, उनकी किताब, मजहबी किताब और हिब्रो जबान, वो लेकर के रोजाना मकतब में वो बच्चे जाते हैं। मैंने उनके पादरी से पूछा कि ये जो जबान है, लैंग्वेज हिब्रो, ओनली यू नो, इसके अलावा कोई यहां नहीं जानता, न कोई अंग्रेज जानता है, कोई भी आदमी नहीं जानता हिब्रो, तो सिर्फ तुम लोग जानते हो घर में, और घर में भी सब नहीं, वो लोग जो रिलीजियस माइंडेड हैं वो जानते हैं हिब्रो, जूस कम्युनिटी में, और सब आदमियों को पता नहीं। तो जानते हो उन्होंने क्या जवाब दिया? उन्होंने कहा, मौलाना, यस आई बिलीव
I know that Hebrew language does not know. लेकिन ये हमारी जबान मजहबी जबान है, ये रिलीजियस स्पिरिचुअल लैंग्वेज है, और जब तक हमारी कौम दुनिया में जिंदा है ये जबान भी जिंदा रहेगी। इवन एक आदमी, दो आदमी, चार आदमी, पांच आदमी, कोई भी जाने। अच्छा, ये तो मैंने मैनचेस्टर की बात की, अब आइए मॉरिशस आइए। अब जस्ट नाउ वी आर गोइंग मॉरिशस। मॉरिशस में आप जानते हैं हमारे नेबर में बहुत से लोग रहते हैं, आपके फ्रेंड मेनी फ्रेंड योर चाइनीज, यू नो वेरी वेल, आई हैव सम फ्रेंड्स ऑफ चाइनीज ऑल्सो। मैंने उनसे पूछा कि ये बताओ कि यू स्पीक चाइनीज इन योर होम, यू लर्न फ्रेंच इंग्लिश, बट दिस इज नेसेसरी इन योर कम्युनिटी कि व्हेन यू कम इन योर होम, एट योर होम यू स्पीक इन चाइनीज। वाई? मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, कभी आपने गौर किया? आपने लारी मागू में, लारी दिफोद में आपने बोर्ड देखा होगा, उसमें चाइनीज में बोर्ड आपने देखा होगा। वो चाइनीज बोर्ड कौन पढ़ता है? ओनली चाइनीज। किसी हिंदू को, किसी मुसलमान को वो बोर्ड में जो लिखा हुआ है लाइफ उतर लॉन्ग और सॉन्ग और चौंग, वो जो भी लिखा हुआ है वो उनको मालूम है, हमको नहीं मालूम। लेकिन सिंगापुर से और चाइना से उनका टीचर आता है लैंग्वेज सिखाने के लिए। उन्होंने कहा कि मौलाना ये ठीक है, हम मॉरिशन हैं, वी आर मॉरिशन, हम फ्रेंच हम बोलते हैं इसलिए कि हमको खाना कमाना है या रहना है मॉरिशस में, इसलिए दिस इज ओनली वर्ल्डली एफियस, ये दुनिया के लिए, अंग्रेजी फ्रेंच दुनिया के लिए, लेकिन हमारा नेशनल जो लैंग्वेज है वो चाइनीज है। और चाइनीज, किसी चाइनीज को आपने देखा होगा कि वो चाइनीज हो और चाइनी ना बोले? कोई चाइनीज आपको ऐसा नजर नहीं आएगा कि जो चाइनीज हो और चाइनीज ना बोले। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, दिस इज ऑल फॉर लेसन फॉर ऑल ऑफ अस, ये हमारे लिए सबक है। मेरे कहने का मतलब ये है, अल्लाह ताला आपको ग्रांट ऑल ऑफ यू, गिव ऑल ऑफ यू मोर एंड मोर मनी, मोर एंड मोर रेस्पेक्ट इन दिस वर्ल्ड, लेकिन डोंट फॉरगेट योर रिलीजन, डोंट फॉरगेट योर सिविलाइजेशन, डोंट फॉरगेट योर सिविलाइजेशन ऑफ योर फादर, ऑफ योर ग्रैंडफादर, क्योंकि जब तक ये सिविलाइजेशन जिंदा है हम भी जिंदा हैं, और जिस दिन मेरे दोस्तों ये खत्म हो गया तो हम भी खत्म हो जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आज का दिन खुदा का शुक्र है कि ईद मिलादुन्नबी सेलिब्रेशन हम यहां मना रहे हैं, और हम यहां आए ताकि हम ये बताएं, किसको बताएं? आपको मालूम है इस्लाम हम तक जो आया है ये दिस इज द रिजल्ट ऑफ आवर सोसाइटी, सोसाइटी से इस्लाम हम तक आया है। गुड सोसाइटी, पाइस सोसाइटी, पाइस पर्सनैलिटी टुक द इस्लाम एंड शोड टू ऑल ऑफ अस। नेक लोग इस्लाम को लेकर आए। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, अगर ये ईद मिलाद नबी ये पेरिस में, अगर इस मस्जिद में अगर आप ना मनाए, अगर मिलाद का जलसा, मिलाद नबी सेलिब्रेशन, मैं तो ये कहूंगा, आई विल टेल यू, आई वुड लाइक टू टेल यू, फिल योर होम
the memory of Eid Milad al-Nabi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Every Muslim, call every person, even your neighbor, even anybody, call and tell that today the memory of celebration of our Holy Prophet Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. और जानते हो अगर ये दिन आपने नहीं मनाया तो ये जो आपके ये जो छोटे छोटे बच्चे ये जो लड़कियां ये जो लड़के हैं इनको मेरे दोस्तों कुछ नहीं मालूम होगा कि हमारा दीन क्या है. कॉलेज दीन नहीं दे सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पैदा हुए. प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मां का नाम आमना, बाप का नाम वालिद का नाम अब्दुल्ला, दादा का नाम अब्दुल मुत्तलिब और दादा का नाम हाशिम. ये आप अपने बच्चों को बताइए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सन ऑफ अब्दुल्ला, सन ऑफ अब्दुल मुत्तलिब, सन ऑफ हाशिम. ये छोटे छोटे बच्चों को आप बताएंगे. और सुनो मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम कौन है. फर्स्ट यू रिकॉग्नाइज द स्टेटस ऑफ होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, द स्टेज ऑफ आवर होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, the highness and the dignity of our holy prophet sallallahu taala alaihi wasallam. Sabse pehle ye samjho ki wo hai kaun. Aap achhi tarah jante ke office, koi bhi office ho, office beghair controlling power ke, अगर कोई आदमी डायरेक्टर है तो उसके पास पावर भी होगा, कोई आदमी प्राइम मिनिस्टर है तो उसके पास पावर होगा. नो प्राइम मिनिस्टर विदाउट पावर, विदाउट लॉ एंड ऑर्डर. और आप तो आप जानते हैं कि आज की सिविलाइजेशन में और डेमोक्रेसी में प्राइम मिनिस्टर के पास क्या होता है, आप ज्यादा जानते हैं. प्राइम मिनिस्टर है वो, खूब अच्छी तरह जानिए और समझिए कि मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, यस आई बिलीव दिस पॉइंट रिकॉग्नाइज एंड लिसन वेरी वेल कि हु इज आवर होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम. वो कौन है, उनकी डिग्निटी क्या है, उनका स्टेज क्या है, व्हाट इज द हाई पोजीशन ऑफ आवर होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम. तो खूब याद रखिए कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ही इज मैन. अच्छी तरह सुनिए, ही इज मैन बट नॉट कॉमन मैन, ही इज मैन बट यूनिक मैन. वो आदमी है मगर यूनिक, उन जैसा आदमी अंडर दिस स्काई, इस आसमान के नीचे कोई मेरे दोस्तों ना पैदा हुआ और ना कयामत तक पैदा होगा. ये मेरे दोस्तों हमारा अकीदा, दिस इज फर्स्ट स्टेज ऑफ फेथ. तो होली प्रोफेट सल्लल्लाहु, हु इज होली प्रोफेट सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, he is unique because a person
believe that Allah is one. Allah is one. Right. He believes that oneness in Allah. Wo janta hai ki Allah ek. He believes that five times praying also compulsory. Zakat is also compulsory. Ramadan, fasting of Ramadan, or Hajj, ye sab compulsory, wo sab janta hai. But without Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, they are not Muslim. Even a person, La ilaha illallah, recite La ilaha illallah continuously, countless times. Allah, Allah, La ilaha illallah. He is not Muslim without acceptance that Holy Prophet Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. He is our universal last and final and divine Holy Prophet Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. मेरे दोस्तों, ये ईसाई क्रिश्चियन ये भी जानते हैं कि अल्लाह है, ये भी ही बिलीव्स इन वन अल्लाह, ये भी जानते हैं. ये जूज ये भी अल्लाह को जानते हैं. मेरे दोस्तों, देयर इज नो क्वेश्चन ऑफ अलमाइटी अल्लाह एंड क्वेश्चन ऑफ वननेस ऑफ अलमाइटी अल्लाह. यहाँ क्वेश्चन ये है कि कौन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को जानता है. मेरे अजीजों, मेरे दोस्त, हमेशा याद रखो कि कौन है वो. और अल्लाह ताला ने उनको हबीबुल्लाह, आप जानते हैं हबीबुल्लाह मीन बीलव्ड ऑफ अलमाइटी अल्लाह. हबीबुल्लाह बीलव्ड ऑफ अलमाइटी अल्लाह. अगर आपका भी फॉर एग्जांपल, अगर आपका कनेक्शन प्रेसिडेंट ऑफ द कंट्री से हो जाए, आप कहें he is very great man, he has contact, right contact with the president of this country. अगर prime minister से आपका contact हो जाए तो आप कहेंगे साहब ये तो prime minister का friend और दोस्त है. लेकिन सुनो, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला, he is not a simple man. याद रखो, मेरा नबी वो नबी है कि अगर वो पैदा ना होते तो तुम भी ना होते, तुम्हारे बाप दादा भी ना होते, ना ये आसमान होता, ना ये जमीन होती, कुछ भी नहीं होता. एक मोहम्मद रसूलुल्लाह पैदा हुए तो दुनिया हो गई. अगर मेरे नबी ना होते तो कुछ भी ना. और आप जानते पुट इन फ्रंट ऑफ यू कि इबादत, ये जो क्रिश्चियन है ये भी इबादत करते हैं, दे ऑल्सो वर्शिप. यहूदी, जूज ये भी इबादत करते हैं. दिस इज नॉट आवर पॉइंट कि ये इबादत सही है या गलत है, ये मैं बात नहीं करता. मैं कहता हूं कि इबादत, वर्शिप, वर्शिप इज वेरी कॉमन इन एवरी कम्युनिटी, इवन क्रिश्चियन एंड जूज एंड हिंदू एंड सिख. हाँ, आदमी इबादत करता है. आप ये नहीं कह सकते कि मुसलमान जो है ये स्पेशल इबादत में है, सिर्फ मुसलमान इबादत करता है और दूसरी कौम इबादत नहीं करती. एवरी कम्युनिटी एंड सोसाइटी वर्शिप करती है. इसलिए मुसलमान स्पेशलाइज्ड वर्शिप में, मुसलमान स्पेशलाइज नहीं है, दूसरी कौम भी इबादत करती है. नंबर टू, जकात. तो ये चैरिटी वर्क, ये तो मुसलमान नहीं करता, दूसरे लोग भी करते हैं. क्रिश्चियन भी ये चैरिटी वर्क, यूनाइटेड नेशन में और अमेरिका में, और ये लोग चैरिटी वर्क, मिलियन एंड मिलियन डॉलर और ये पाउंड्स एक्सपेंड इन चैरिटी वर्क, ये लोग भी करते हैं चैरिटी वर्क. उसके बाद ये फास्टिंग. तो फास्टिंग मेरे दोस्तों सिर्फ मुसलमान नहीं करता, हिंदू भी फास्टिंग करते हैं.
आप लोगों को शायद मालूम नहीं, वो वहाँ मॉरिशस में मैंने हिंदुओं को देखा, वो भी फास्टिंग करते हैं। मैं ये नहीं कहता कि वो राइट वे में करते हैं या बैड वे में, ये नहीं, लेकिन फास्टिंग है। दूसरी कौमें भी फास्टिंग करती हैं, तो आपके पास क्या है? इबादत भी दूसरी कौम करती। यू आर नॉट ओनली वर्शिपर, यू आर नॉट ओनली गिविंग ज़कात एंड चैरिटी वर्कर, यू आर नॉट गिविंग फास्टिंग एंड मेकिंग फास्टिंग। आप सिर्फ रोजा नहीं रखते, दूसरी कौमें भी रोजा रखती। अब आइए हज, तो यू आर नॉट परफॉर्मिंग हज, दूसरी कौम भी हज करती है। आपको मालूम है हिंदू लोग ये हरिद्वार जाते हैं, हिंदुस्तान में, इंडिया में हरिद्वार और बनारस वहां जाते हैं, हज करते हैं ज्यादा। एवरी पर्सन हैज सम प्लेस टू परफॉर्म हज। मेरे दोस्तों, दुनिया की सारी कौम इबादत भी करती है, ज़कात भी देती है, रोजे भी रखती है। आओ, हज भी करती है। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, ये सारी दुनिया की कम्युनिटी में ये बात पाई जाती है, एक चीज दे हैव नो, उनके पास एक चीज नहीं है जो आपके पास है। बिकॉज यू हैव, दे हैव, उनके पास इबादत है, रोजा, हज, ज़कात, दे हैव एवरीथिंग एक्सेप्ट मोहम्मद रसूलुल्लाह। हिंदू के पास इबादत भी है। आप देखें सांदे मास, और वो हिंदू लोग देखते हैं, वो उधर पोर्ट लुइस में सुबह से लेकर शाम तक चल करके और जाते हैं, इबादत करते हैं, और उनके यहाँ मालूम नहीं क्या क्या सेलिब्रेशन होता है, उनके यहाँ भी इबादत है। मैं ये नहीं कहता कि वो सही है, गलत है, लेकिन है, इबादत है उनके यहाँ भी। लेकिन दे हैव नो मोहम्मद रसूलुल्लाह, उनके यहां मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं है, आपके यहां मोहम्मद रसूलुल्लाह। तो मालूम यह हुआ कि मोहम्मद रसूलुल्लाह के बगैर कोई इबादत कबूल नहीं। और इफ यू कम बाय एनी वे, ट्राई टू कम बाई हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर के वसीले से आप आइए, तो इंशाअल्लाह आपकी इबादत भी कबूल है। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, दुनिया में हुजूर जब तशरीफ लाए और जब दुनिया में हुजूर पैदा हुए, तो ये बिग प्रॉब्लम जो इस वक्त मक्के में हुआ वो यही तो हुआ, अबू जहल एंड कंपनी, कुरैश फैमिली आर्गुमेंट, कास्ट आर्गुमेंट एंड मक्कियन लीडरशिप, ये सब सामने आ गई। और उन्होंने क्लेम किया कि ओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आई डोंट नीड यू because I am leader of Makkah, I am trustee of Holy Kaaba, I am trustee of Well of Zamzam, I am very big man, I am landlord। इसलिए हमें जरूरत नहीं कि आपको मैं एक्सेप्ट करूं। यही तो प्रॉब्लम था मक्के में, और क्या था। अल्लाह ने कहा कि ए लोगों, You are nothing without our Habib Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. तुम कुछ नहीं हो जब तक accept, first accept. सबसे पहले prophethood, apostlehood, Muhammad Rasulullah की नबुवत को
और रिसालत को मानो. बिलीव दैट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज आवर मैसेंजर, इज आवर बिला. एक्सेप्ट दिस, उसके बाद फिर आओ. और अगर तुम इसको कबूल नहीं करते तो फिर तुम्हारे लिए कोई चीज नहीं. मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, वी आर अहले सुन्नत व जमात का मतलब यही है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पैदा हुए, अल्लाह ने पैदा किया उनको, और उनकी वजह से अल्लाह ने जब उनको पैदा किया तो हमने एक खुदा को जाना, एक खुदा को माना. वरना बताओ एक खुदा को कैसे जान सकते. एक खुदा, इट इज वेरी डिफिकल्ट टू रिकॉग्नाइज दैट अल्माइटी अल्लाह इज वन. हुजूर ने कहा कि अल्लाह एक है, कुल हु अल्लाहु अहद. ओ होली प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, से यू टेल दैट अल्लाह इज वन. जब प्यारे नबी ने कहा अल्लाह इज वन, तो सारी दुनिया ने कहा अल्लाह इज वन. मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, हुजूर दुनिया में अल्लाह ने उनको भेजा और उसके बाद हम लोग आज मुसलमान हैं. और आप जानते हैं कि मुसलमानों के पास यही तो एक मेन पावर है, इसके अलावा मुसलमानों के पास कुछ नहीं. सारी दुनिया में कहीं भी मुसलमान, मॉरिशस का मुसलमान तो वैसे ही बेचारा माइनॉरिटी में. वी आर इन माइनॉरिटी इन मॉरिशस. We don't tell anything about this question. लेकिन हम मुसलमान, और मुसलमान जहां होता है खुदा उसका उसके साथ है. मुसलमान के पास फेथ पावर, यूनिटी पावर और रिलीजन पावर मुसलमान के पास है. अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा किया. और उन्होंने मेरे दोस्तों आइडियोलॉजी ऑफ लाइफ, जिंदगी कैसे बसर करना चाहिए, हमें हमारे हुजूर ने हमें टीच किया, बताया दुनिया में कैसे रहना चाहिए, जिंदगी कैसे बसर करना चाहिए. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने how you eat, how you sleep, how you worship, दुनिया में कैसे रहना है, क्या करना है, ये सब कुछ हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बताया. और यही वजह है कि आप जानते हैं कि कब्र में, ग्रेव, इन ग्रेव, ग्रेवयार्ड, आफ्टर पासिंग अवे, मरने के बाद जब कब्र में एंजल आते हैं और वो क्वेश्चन करते हैं, मन रब्बू का, मन रब्बू का, हु इज योर लॉर्ड, हु इज योर क्रिएटर, हु इज योर रब, हु इज योर अल्लाह, मन रब्बू का. और आप ये खूब अंडरस्टैंडिंग कीजिए कि ये सवाल मेरे दोस्तों अरबी में होगा, जन्नत की जबान तो अरबी है, यह सुरियानी जबान में होगा. हर मुर्दा मुसलमान, चाहे वो पेरिस में मर जाए या मॉरिशस में मर जाए या कराची में मर जाए या मक्का मदीना जहां भी मरे, लेकिन आफ्टर पासिंग अवे इन ग्रेवयार्ड, कब्र में, चेंज हिज लैंग्वेज एंड ओनली वन लैंग्वेज एंड सुरियानी जबान, अरबी और सुरियानी. बाकी ये तो मेरे दोस्तों ये सब दुनिया में हम लोग बोलते हैं अंग्रेजी और फ्रेंच और ये सब जबानें. हमारे बाप दादा हिंदुस्तान से आए तो वो उर्दू, चूँकि उर्दू ये एक इस्लामी जबान इसलिए है कि इसमें इस्लाम, इस्लाम का बहुत ज़्यादा मटेरियल इसमें बहुत ज़्यादा है. तो पूछेगा मन रब्बू का, हु इज़ योर लॉर्ड, माँ दीनों का, व्हाट इज योर रिलीजन, तुम्हारा दीन क्या है.
अब आप बताइए कि मेरा दीन इस्लाम है, मैं मुसलमान हूँ। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन, मा तकूलु बिहक्की हाज़ा रजुल, व्हाट आर यू सेइंग अबाउट दिस परफेक्ट मैन। ये जो परफेक्ट मैन और बी लव और पाइस और होली मैन यू आर लुकिंग इन फ्रंट ऑफ यू, व्हाट आर यू सेइंग अबाउट दिस मैन, परफेक्ट मैन। मेरे अजीजो, मेरे दोस्तों, ये लास्ट क्वेश्चन है। अगर मुसलमान ईमानदार है तो वो ये कहेगा, अशहदु अन्नक मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ऐ अल्लाह, ये तो हमारे प्यारे नबी, ये तो हमारे प्यारे रसूल। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, दुनिया में आदमी कितना ही एडवांस हो जाए, एडवांस एजुकेटेड, एडवांस और लैंड लॉर्ड, कोई भी दुनिया में आदमी हो, लेकिन जानते हो मौत के वक्त क्या चाहता है? मौत के वक्त हर आदमी यही चाहता है कि उसके मुंह से निकल जाए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इवन वेरी एजुकेटेड एंड वेरी एडवांस एंड वेरी वेस्टर्नाइज एंड इवन एनी पर्सन, अगर वो मुसलमान है एट द टाइम ऑफ डेथ, वो यही चाहेगा कि उसके मुंह से निकल जाए ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। क्योंकि मेरे दोस्त, दिस इज आवर लास्ट होप, दिस इज आवर लास्ट गोल, ये हमारी आखिरी उम्मीद है, ये आखिरी मंजिल है। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, इसलिए आज की दुनिया में और इस टाइम में भी हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ अपना कॉन्टेक्ट रखो, क्योंकि जब तक आपका कॉन्टेक्ट हुजूर के साथ रहेगा, इंशाअल्लाह आपका ईमान मजबूत रहेगा। आमीन। और मुसलमान, याद रखो, वो वतन छोड़ सकता है, माइग्रेट, वतन छोड़ सकता है। आप मॉरिस छोड़कर यहां आ गए, हर आदमी वतन छोड़ सकता है, हर चीज वो सेक्रीफाइस कर सकता है, लेकिन ईमान को सेक्रीफाइस नहीं कर सकता, याद रखो। इसलिए मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, जो लोग अर्निंग के लिए, पैसा के लिए, फ्रांक के लिए, डॉलर के लिए, पाउंड्स के लिए, जो लोग अपने मजहब को, जिन लोगों ने छोड़ दिया माद अल्लाह, या जो लोग छोड़ रहे हैं, वो सोचें कि उनका हेयर आफ्टर क्या होगा। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, याद रखो, ये दुनिया, ये आखिरत की मिरर है, मिरर। आपको हेयर आफ्टर क्या होना है, मरने के बाद क्या होगा, उसकी पिक्चर इस दुनिया में मौजूद है। इस दुनिया में आप लोगों को देखो कि लोग क्या काम करते हैं। अगर इस दुनिया में आपकी सोसाइटी अच्छी है, आप गुड बिहेवियर हैं, गुड सोसाइटी है, तो फिर इंशाअल्लाह मरने के बाद भी अल्लाह ने चाहा तो अच्छी सोसाइटी मिलेगी। आमीन। और अगर यहां सोसाइटी अच्छी नहीं है तो सोच लो फिर क्या होगा। इसीलिए मेरे दोस्तों, मैं कभी कभी दोस्तों से कहा करता हूं, आप लोग अभी यंग हैं, और जो लोग बूढ़े हैं, ओवर 50 और ओवर 60 जो लोग हैं, उनको पता है कि मॉरिशस के अंदर ये मिलाद शरीफ, ये हर सैटरडे और संडे को मिलाद शरीफ वहां होती है। मिलाद शरीफ, ग्यारहवीं शरीफ, उर्से गौसुल आदम रजी अल्लाह तआला अन्हु। मेरे दोस्तों, दे आर वेरी पाइस मैन, और अभी तो पुराने लोग, दे आर ऑलरेडी पास्ट अवे, अब न्यू जनरेशन है, अल्लाह ताला ईमान को सलामत रखे। लेकिन याद रखो कि ये सब कुछ जो आप कर रहे हैं, इसलिए कि सोचो कि तुम्हारी सोसाइटी यहाँ कैसी है। अगर यहाँ अच्छी सोसाइटी है तो वहाँ भी मेरे दोस्तों अच्छी होगी, और अगर यहाँ मिस्टर जेम्स और मिस्टर जॉनसन और मिसिस सोन और मिस फला और फला के साथ अगर यहाँ आपका कॉन्टेक्ट है, तो सोचो कि मरने के बाद आपका कॉन्टेक्ट किसके साथ होगा। आप सोच लें, आप गौर कर लें, क्योंकि हर आदमी अपनी सोसाइटी से पहचाना जाता है। आपका दोस्त कौन है? What is your friend? What is your society?
where you live, where you sit down. आप अपनी सोसाइटी को चेक कीजिए क्योंकि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दुनिया में इसलिए आए कि आपको एक अच्छी सोसाइटी दे दे, गुड बिहेवियर, अच्छी सोसाइटी। अच्छा आदमी मेरे दोस्तों अच्छी सोसाइटी से बनता है, विदाउट सोसाइटी अच्छा आदमी नहीं बनता। इसलिए इस मुल्क में मेरे दोस्तों जो हनी है, ट्राई टू गेट प्योर हनी इन दिस कंट्री, लेकिन जो ये पॉइजन है इससे बचो, अवॉइड द पॉइजन ऑफ दिस कंट्री। जो जहर है इस मुल्क में, जो सोसाइटी है इससे बचो, क्योंकि मेरे दोस्तों ये जो यंगहुड है, जवानी, ये हमेशा नहीं आई, ए बिटवीन 20 and 30 एंड बिटवीन 20 to 40 एंड फिनिश, ओनली 20 years बस ये जवानी है और उसके बाद फिनिश। इसलिए गुड यूज करो, मिस यूज अपनी जवानी को मत करो। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दुनिया में इसीलिए तशरीफ लाए कि आपको बताएं कि ये जो आईज है इसका इस्तेमाल क्या है, वेयर यू यूज योर आईज, योर हियरिंग पावर, योर टेस्टिंग पावर, योर हार्टिंग पावर, योर वॉकिंग पावर, योर बॉडी पावर, हर चीज को इस्तेमाल तुम कहां करो। ये अल्लाह के आखिरी रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बताया। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, जो औरतें हैं स्पेशली लेडीज, लेडीज को भी ये सोचना चाहिए कि मरने के बाद उनकी कंपनी किसके साथ होगी। अगर उनको हजरत फातिमा के साथ होना है, हजरत खदीजा के साथ होना है रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा, तो उनको अपनी सोसाइटी को चेक करना चाहिए। इसलिए कि ये दुनिया आखिरत की पिक्चर है। अगर इस दुनिया में सोसाइटी अच्छी है तो वहां भी इंशाल्लाह अच्छी सोसाइटी आपको मिलेगी, और अगर यहां सोसाइटी अच्छी नहीं है तो मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, वहां फिर आपको सोसाइटी अच्छी कहां मिलेगी। इसीलिए फरिश्ता कहेगा मा तकुलू बेहते हादर रुजुल, लास्ट क्वेश्चन है, तुम इनके मुतालिक क्या कहते हो। अगर वो मुसलमान ईमानदार है तो ये कहेगा अशहदु अन्नक मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूं कि आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, डोंट लिसन सो मच, डोंट सी सो मच, लेकिन जो कुछ आपने सुना थोड़ा अमल कीजिए, कोशिश कीजिए। आज का मुबारक दिन अल्लाह ने हमको अता फरमाया और आज हम इसलिए जमा हुए कि हम लोगों को बताएं कि अल्लाह ने जो हमको दिया सबसे बड़ी नेमत और ब्लेसिंग, वो अल्लाह के आखिरी रसूल हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बहुत बड़ी नेमत है, इससे बढ़कर के कोई नेमत नहीं। मैं आपको एक सीन में पेश करता हूं, एक सीन, जस्ट रिमेंबर दिस सीन, बैटल ऑफ उहद इज कंटिन्यू एंड गेट ऑफ मदीना, ए वुमेन स्टैंडिंग एट गेट ऑफ मदीना, एक औरत मदीने के दरवाजे पर खड़ी है, एंड हिज हर हस्बैंड डेड बॉडी इज कमिंग, उसके शौहर की जो डेड बॉडी है वो मदीने में आ रही है। वो औरत पूछती है कि प्लीज टेल मी How is our Holy Prophet Hazrat Muhammad Mustafa Sallallahu Alaihi Wasallam? Because I heard that he is in battle of Uhud and he affected. So I am very, very worried about him. Please tell about him. What is his position? How is our Holy Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam?
उस आदमी ने कहा कि बीवी तुम हुजूर के मुतल्लिक पूछती हो, दिस इज डेड बॉडी ऑफ योर हस्बैंड। तो औरत कहती आई डोंट माइंड दैट दिस इज डेड बॉडी ऑफ माई हस्बैंड, आई डोंट माइंड, आई माइंड अबाउट आवर होली प्रोफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसके बाद थोड़ी देर के बाद एक दूसरी डेड बॉडी आ गई। लोगों ने कहा कि ए बीवी ये तुम्हारे भाई की डेड बॉडी है, और उसके बाद थर्ड डेड बॉडी ये तुम्हारे लड़के की है, और उसके बाद ये तुम्हारे फला रिलेटिव्स की है। उसने कहा कि आई डोंट माइंड कि दिस इज माय हस्बैंड एंड दिस इज माय सन एंड दिस इज माय ब्रदर, आई डोंट माइंड, only I mind that's how is our holy prophet sallallahu ta'ala alaihi wasallam। mere azizo mere dosto, hum logon ko to islam easily mil gaya, koi difficulty to hame hui nahi, matlab baap musalman aur maa musalman aur ghar mein sab musalman ke humko islam mil gaya, lekin ye log jo the